So good morning all of you. I would like to welcome Mr. Sajjad Shahid sir to Focus High School, who will enlighten us on the administration of the Nizams. Sajjad Shahid sir is a native of Hyderabad, a pakka Hyderabadi. Sir studied in Hyderabad Public School and completed his civil engineering from Aligarh Muslim University. Sajjad sir is a historian, architectural conservator and also a columnist. His articles are published regularly in Times of India and the Hindu newspaper. Sajjad sir is also a visiting professor at University of Hyderabad. He is presently a member of the Academic Senate of Usmania University, the Technical Committee of the Department of Archaeology and Museums, Telangana State, and the Usmania University Women's College Restoration Project. Right now, he is majorly involved in the restoration of the Qutub Shahi tombs, which was taken up by the AKTC, Aga Khan Trust for Cultural Heritage. And he has given a lot of advices how the Qutub Shahi tombs were originally there laid before. It has been replicated as 400 years ago. Sajjad sir is also associated with conservatory team working with the preservation of Qutub Shahi tombs. So, from the Qutub Shahi dynasty to the Asif Jahi dynasty, sir's knowledge is like an ocean. Please welcome Sajjad sir. Thank you, Asif sir. It's a pleasure being here with you. उर्दू समझते हैं आप लोग? एनीवन हु डजंट अंडरस्टैंड, वो आसिफ साहब ने पहले ही बता दिया ना कि मैं हैदराबादी हूँ, तो हैदराबादी अंग्रेजी बोला तो भी उसमें आधे से ज़्यादा उर्दू रहती. तो मैं जो है कहानियाँ सुनाने का एक्सपर्ट हूँ. साहब मेरे को जो है क्लास लो बोले, आप लोगों को पढ़ाओ बोले, तो मैं खुद जो है पढ़ रहा था तीन चार दिन से कि क्या पढ़ाऊँ. एक प्रेजेंटेशन बना के लाया हूँ जो मैं समझता हूँ कुछ ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं रहेंगे आप लोगों को, मगर थोड़ा सा आइडिया होगा कि क्या था एडमिनिस्ट्रेशन, कैसा शुरू हुआ, निज़ाम जब आए यहाँ, पहले निज़ाम क्या हुआ, उसके बाद क्या क्या तब्दीली आई, और हैदराबाद एक तरक्की याफ्ता स्टेट, प्रॉस्परस स्टेट कैसा बना. सो वी लुक इन टू द हिस्ट्री ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इन हैदराबाद स्टार्टिंग फ्रॉम द टाइम ऑफ द अराइवल ऑफ द आसिफ जाही निज़ाम्स, फ्रॉम द फर्स्ट निज़ाम टिल द लास्ट रूलिंग निज़ाम. वॉट वेर द चेंजेस, हाउ द चेंजेस केप्ट पेस विद डेवलपमेंट, and why Hyderabad was such a vibrant state, not just a city. Hyderabad sirf shahar ka naam nahi, Hyderabad us zamane mein Hyderabad pure state ka naam tha. Usme kai hisse Karnataka mein chale gaye, ab kai jo hai Maharashtra mein chale gaye, Telangana jo bacha wo yahan reh gaya, ab Telangana state ban gaya. Wo jo Telangana state hai wo Nizam ka state pura hua, uske alawa कुछ हिस्सा कर्नाटक का और कुछ हिस्सा महाराष्ट्र का भी था. औरंगाबाद, हैव यू हर्ड ऑफ औरंगाबाद? दैट वाज पार्ट ऑफ हैदराबाद. गुलबर्गा, बीदर, ऑल दीज प्लेसेस वेर इंक्लूडेड इन द स्टेट ऑफ हैदराबाद. लेट अस स्टार्ट फर्स्ट नेक्स्ट with the first Nizam. Who was the first Nizam? Mir Khamaruddin Khan Nizamul Mulk Asif Jah was the title given to him, and then later on given to each succeeding member of his dynasty. So he was born in 1671 and he passed away in 1748. Next please. Who was he? He was the first Nizam of Hyderabad, first Nizam of Hyderabad state. Actually there is a slight misnomer, the galat titling.
क्योंकि हैदराबाद अभी कायम नहीं हुआ था एज अ स्टेट, अभी सूबा था पूरा दक्कन, द एंटायर डेक्कन वी स्ट्रेच्ड फ्रॉम बिलो द विंध्याचल नर्मदा। ज्योग्राफी में पढ़े हैं ना आप, नर्मदा रिवर, विंध्याचल रेंज, ये जो है नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया को डिवाइड करने वाले नेचुरल बैरियर्स हैं। नेचुरल बैरियर से क्या होता, नेचुरल बैरियर से ये होता कि पूरा कल्चर बदल जाता, लोगों की जबान बदल जाती। वो आपको अब हैदराबाद में वो आपको इतना नहीं दिखेगा, फिर भी नज़र आता आपको। मूसा नदी के साउथ में रहने वाले अलग, उनका कल्चर अलग, मूसा नदी के नॉर्थ में रहने वाले अलग, उनका कल्चर अलग। यहाँ से हमारे वैसे लोग जाके वहाँ रह गए तो वहाँ जो है हमको अजीब लोग समझ रहे हैं आजकल, नए लोग जो आ गए। तो कल्चर बदल जाता, जबान बदल जाती। आप अगर पुराने हैदराबाद स्टेट की बात कर रहे हैं, रायचूर एक जगह थी, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट था, कृष्णा रिवर आता बीच में, तो यहाँ से गए आप महबूबनगर, महबूबनगर से आगे बढ़े तो रायचूर की रोड आती, एक ब्रिज आता वहाँ, वो कृष्णा रिवर है। एज सून एज यू क्रॉस द कृष्णा, द लैंग्वेज चेंजेस फ्रॉम तेलुगु टू कन्नड़ा, कर्नाटका, समझे आप। तो ऐसे आपको हर जगह मिलेगा। तो नेचुरल बैरियर था जिसकी वजह से दक्कन अलग था। नॉर्थ इंडिया से जब लोग साउथ आए, पहले तुगलक के ज़माने में, वो तो हिस्ट्री आप लोगों को पढ़नी पड़ेगी अपने से, फाइनली ये हुआ कि दिल्ली मुग़ल एम्पायर के अंडर था पूरा हिंदुस्तान, एक्सेप्ट फॉर सम एरियाज इन कोस्टल एरियाज ऑफ केरला, एंड द एंटायर सब कॉन्टिनेंट वॉज अंडर मुग़ल रूल, मुग़ल बादशाह औरंगजेब के ज़माने में पूरा हो गया था। उस ज़माने में देवर वाट आर कॉल्ड सूबाज, डिस्ट्रिक्ट्स बड़े बड़े बनाते थे, तो सूबा दक्कन सबसे बड़ा सूबा था। इट स्टार्टेड फ्रॉम विंध्याचल एंड वेंट डाउन टू द एक्सट्रीम साउथ ऑफ इंडिया, ट्यूटिकोरिन के करीब करीब तक पहुंचता था वो। इधर फ्रॉम ऑलमोस्ट टिल गोवा, गोवा वॉज स्टिल अंडर पोर्चुगीज, बट फ्रॉम टिल गोवा, महाराष्ट्र का पूरा एरिया, ये पूरा सूबा दक्कन था। ऊपर जो है मराठे थे, महाराष्ट्रियंस, दे वेर रूलिंग देयर। तो ये सूबा दक्कन के सूबेदार बनाए गए पहले निज़ाम। नेक्स्ट प्लीज। तो 1713 ही वॉज अपॉइंटेड द सूबेदार और गवर्नर ऑफ द डेक्कन प्रोविंस ऑफ द मुगल्स, एंड इन 1715 ही वॉज रिकॉल्ड। बोले बहुत पावरफुल हो जा रहे हैं तो इनको जो है बुला लिया नॉर्थ में, मालवा एक जगह है वहाँ की, इनको पहले फौजदारी मिली, फिर 1719 में इनको सूबेदारी मिली। उसके बाद ये हुआ कि दक्कन में जो है गड़बड़ हो रही थी, तो अगेन ही वॉज सेंट बैक टू द डेक्कन इन 1720। देयर वॉज पॉलिटिकल चेंज इन दिल्ली, एक के बाद एक बादशाह बदले, सैयद ब्रदरान आप पढ़ेंगे, सैयद ब्रदर्स ऑफ द मुगल कोर्ट, उनका जो है दौर चल रहा था। तो ही वॉज अगेन रिकॉल्ड टू दिल्ली, फेमसली जो है ही इंटरवीन्ड एंड स्टॉप्ड मैसेकर ऑफ द पीपल ऑफ दिल्ली व्हेन नादिर शाह हैड अटैक, ही वॉज ऑफर्ड द टू टेक ओवर एज द किंग, ही रिफ्यूज्ड, बोले मैं नमक हरामी नहीं करता। ही वॉज मेड द ग्रैंड वजीर, मतलब वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर ऑफ द निज़ाम्स ऑफ द मुगल्स इन 1722, बट बाई 1724 ही गॉट फेड अप ऑफ व्हाट वॉज हैपनिंग इन दिल्ली, ही क्वाइटली केम to the Deccan, took control of the Deccan by force, removed the person who was working in his place, removed him and took control of the entire Deccan. इससे पहले इनकी जागीरें पूरी नॉर्थ में थी, बिहार में थी, यूपी में थी, ह्यूज एरियाज, जागीर जैसा देते ना पुराने ज़माने में, ज़मीन गांव दे देते थे, कई बड़े एरियाज दे देते थे नोबल्स को, ऐसा इनकी जागीर पूरी थी, बुरहानपुर में थी, वो सब छोड़ के दक्कन आ गए या यहाँ आके ये अपना जो है कंट्रोल ले लिए। नेक्स्ट प्लीज। तो उस जमाने में हैदराबाद, फॉल ऑफ गोलकोंडा, आफ्टर द फॉल ऑफ गोलकोंडा हैदराबाद वॉज डेजर्टेड, द एंटायर सूबा ऑफ द डेक्कन वॉज एडमिनिस्टर्ड फ्रॉम औरंगाबाद,
दैट वॉज द हेडक्वार्टर ऑफ द डेक्कन, दौलताबाद औरंगाबाद। ये क्या है फोटो बोलिए? गोलकुंडा नहीं है बीबी, इट्स औरंगाबाद, बिकॉज आई हैव रिटन दैट इट्स औरंगाबाद। व्हाट इज इट इन औरंगाबाद? यू जस्ट यू नो यू आर ऑल नाउ व्हाट्सएप सैवी, क्या बोलते हो, फोन सैवी। नो इट इज नॉट अजंता, अजंता इज बुद्धिस्ट, दिस इज नॉट लेटर पीरियड स्ट्रक्चर, दिस इज कॉल्ड चांद मीनार और विक्ट्री टावर। देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स इन औरंगाबाद बिकॉज द प्रेजेंस of various people at in that area from the Buddhist times, you know, you have Ajanta, Ellora, you have very too many layers, you have the Yadavas of Devgiri, then you have the Sultanate, Delhi Sultanate, Tughlaq, and then you have the Bahmanis taking over, finally Bahmanis coming and establishing their territory and shifting to Gulbarga. But then Aurangabad always remained an important place. It might not have been the capital after that, after the Bahmani took over, but it again gained power during Aurangzeb's campaign of the Deccan, last phase. First, when Mughals started conquering parts of the Deccan, they established their headquarters in Aurangabad. That is why is it called Aurangabad? After Aurangzeb. Okay, before that it was called Daulatabad, which was very close to it. This new city was established partly by Aurangzeb, that's why it's called Aurangabad. He is also buried in that area. So what was happening here? The headquarters of the Mughals were in the Deccan. So when the first Nizam took over, he functioned from Aurangabad only, and then because it had become an independent almost country, although he did not declare no Nizam till much later, after the fall of the Mughal Empire, after Bahadur Shah was taken prisoner and removed from the Delhi throne, only then the Nizams declared themselves independent. Otherwise, till then they always said, we are the governors, we are the Nizams, we are the administrators. Nazim. Nazim is an administrator. So the title of Nizam means administrator. Now you are talking about administration and you have a person who is titled the administrator. So that is a point you should look into. So Aurangabad mein Mughal headquarter tha, wahi ka. Aur system kya tha? Next please. Wahi system tha jo pehle se chal raha tha. What the existing system of the Mughals continued, which was a mansabdari system. Mansabdari system kya hoti thi? Aapko zimmedari di gayi ke aap itne fauj rakhenge. Ranks hote the. Mughalon ke paas rank ka system hota tha. Asif Jah ka rank 9000/9000 likha hua, aapko padhenge kahin na kahin. Rank tha unka, status. Wo rank jo diya jata tha, 9000/9000 ka matlab 9000 zaat, 9000 sawar. He was paid enough to take care of his own personal expenses and keep a standing army of 9,000 men or 9,000 sawar, ghur sawar, cavalry, 9,000 infantry and 9,000 cavalry. That was the status. So his jagir would have to be earning revenue enough to support that. तो 500 से शुरू होता था जात सवार का रैंक, और वो रैंक बढ़ते बढ़ते जो है आसिफ जाह का 9000 था, बादशाह का 30000 होता था, जहाँ तक मेरा ख्याल है, क्या आने वालों जो क्राउन प्रिंस है, मुझे याद नहीं है, आप लोग ढूंढिए ये बात। जात और सवार का रैंकिंग सिस्टम होता था, उसको मेंटेन करने के लिए मनसब दी जाती थी। मनसब क्या है? जागीर समझिए, एक टेरिटरी आपको दी गई। बाद में एक ये सिस्टम आया कि तनख्वाह भी देने लगे, पैसे नहीं देते थे पहले मनसब ही देते थे। तो द रेवेन्यू दैट केम फ्रॉम दैट एरिया, फ्रॉम द विलेज, वॉट एवर द रेवेन्यू केम टू द गवर्नमेंट और वॉज सपोज टू कम टू द गवर्नमेंट, वुड बी कलेक्टेड बाई दीज पीपल एंड
they would in turn be obliged to keep these people ready for use. That same mansabdari, you might have the rank because you needed that money amount. 500-500. अगर आप आर्मी के जिम्मेदार हैं तो आपको फौज रखना है, अगर नहीं है तो उतनी तनख्वाह मिलेगी आपको जितनी 500-500 या 1000-1000 के रैंक होल्डर को मिलेगी. जैसा आज ग्रेड होता ना, स्टार्टिंग ग्रेड, ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री. आप पहले नौकरी पे जाते हैं तो आपको 10,000 तनख्वाह मिलती है, आपसे सीनियर जो रहता है 5 साल होने के बाद एक्सपीरियंस वाले को 20,000. तो ये रैंक वन, ग्रेड वन, ग्रेड टू कहते हैं. तो ये ग्रेडिंग थी, ज़रूरी नहीं था. बाज़ लोगों को ज़ात और सवार के साथ मनसब मिलती थी काम करने. काम क्या करते थे? रेवेन्यू कलेक्शन, एडमिनिस्ट्रेशन के दूसरे चीज़ें, लॉ एंड ऑर्डर. तो दिस इज़ वॉट इट वॉज. सो द मुगल पैटर्न ऑफ मनसबदारी सिस्टम वॉज बींग फॉलोड इन द डेक्कन. ज़रा नेक्स्ट प्लीज. ये मैं आपको बोल दिया कि मनसबदार पेड आइदर थ्रू असाइनमेंट ऑफ लैंड रेवेन्यू. कि 25 गांव, 50 गांव, 100 गांव की जो आमदनी होगी. हाउ डज रेवेन्यू कम? यू कलेक्ट लैंड टैक्स, यू कलेक्ट टैक्स ऑन प्रोड्यूस. अगर आप चावल बो रहे हैं, उस ज़माने में ये होता था, आप तो खैर फिक्स रेवेन्यूज होते हैं इन कैश, तो आपको आधी, आपको अगर 1,000 किलो चावल पैदा हुआ आपके खेत में तो 500 आप रख लेना, 500 हुकूमत को दे देना, गवर्नमेंट को. दैट वाज द रेवेन्यू दैट वाज कलेक्टेड. उसके अलावा कई चीज़ें थी, दूसरा प्रोड्यूस होता था, फल के दरख्त होते थे, टॉडी ट्रीज होते थे, ये सबसे रेवेन्यू आता था. नेक्स्ट. अब तब्दीली कब आई? व्हेन डिड द चेंज कम प्लेस? फ्रॉम व्हाट वाज हैपनिंग एज पर द मुगल प्रैक्टिसेस, दे हैड टू बी चेंज विद टाइम. देयर हैज टू बी चेंज. वक्त के साथ हर चीज़ को बदलना पड़ता. अगर नहीं बदले तो यू बिकम आर्केक, यू बिकम डेटेड, आप किसी काम के नहीं रहते. उसी तरह एडमिनिस्ट्रेशन भी अगर नहीं बदला तो फिर वो किसी काम का नहीं रहता, इफेक्टिव नहीं रहता. तो फर्स्ट निज़ाम के अंदर पहला मेजर चेंज आया जिसमें 4 अलग अलग डिविजन्स बनाए गए कि ये 4 टाइटल के अंडर एडमिनिस्ट्रेशन होगा. पहला एडमिनिस्ट्रेशन एग्जीक्यूटिव था, जिसमें एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स कहते हैं आजकल. उसमें दीवान जो मिनिस्टर होता था, प्राइम मिनिस्टर कहते थे बाद हैदराबाद में, बाद में अंग्रेज़ी में प्राइम मिनिस्टर कहने लगे, पहले दीवान कहते थे. कहाँ है दीवान? दीवान बोले तो क्या, कहाँ है दीवान की जोड़ी? कहते हैं बाजू है ना, दीवान जोड़ी मदीना बिल्डिंग के सामने जो है उसकी गेट है, वो एक दीवान थे बहुत मशहूर हैदराबाद के. और बाजू अपने पीछे जो है ना सालार जंग म्यूज़ियम, ये भी जो है दीवान थे. इन्हों भी, इनके पूरा ख़ानदान दीवान था एक के बाद. इस वास्ते इनके घर का नाम ही दीवान की देवड़ी रख दिए थे हैदराबाद वाले. तो एक दीवान होता था जो मैक्सिमम रिस्पॉन्सिबिलिटी एडमिनिस्ट्रेशन की उस पर होती थी. उसके अलावा क्या होती ज़रूरत? लॉ एंड ऑर्डर, गड़बड़ियाँ नहीं होना, मारपीट नहीं होना, लोगों सही रहना, एक दूसरे में लड़ लेना नहीं, रूल्स फॉलो होना. उसके वास्ते क्या होना पड़ता? पुलिस डिपार्टमेंट, कोतवाल बोलते थे उस जो चीफ रहता था, और हर जगह फिर छोटे उसके नायब कोतवाल होते थे. और ये शहर में और अतरा में. और चूँकि अब ये इंडिपेंडेंट स्टेट हो गया था, इसको फिर 6 सूबों में डिवाइड करें. दक्कन का सूबा अब हैदराबाद का शेप लेने लगा था. निज़ाम, सेकेंड निज़ाम के अंडर में हैदराबाद स्टेट बन गया था. बहुत सारे इलाके हट गए थे हमसे, मद्रास चले गया था हमारे पास से, बीजापुर निकल गया था हाथ से. अब जो बचे थे एरियाज वो निज़ाम स्टेट का, जो आप नक्शा देखते अभी भी तेलंगाना जो है वो, और कर्नाटक और महाराष्ट्र के इलाके जो मैं आपको बोला वो बच गए थे.
तो इसके 6 सूबेदार थे, वो 6 सूबेदार ये चीजें एडमिनिस्टर करते थे, समझे आप। सेकंड, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या रहती, एक तो पुलिस रहती, उसके बाद गड़बड़ करे तो कहाँ जाना पड़ता, कोर्ट को जाना पड़ता। तो जुडिशियल एंड रिलीजियस वो जमाने में एक ही होता था, खाजी जो होते थे। आजकल जो है सिर्फ आपको मजहबी बातें करते हैं, उस जमाने में खाजी को, खाजी जो था, सदर खाजी जो होता था वो जो है चीफ जस्टिस होता था कंट्री का, और उसके जो नायब होते थे वो लोकल कोर्ट के जजेस होते थे। खाजी ही को फैसला देना पड़ता था, कोर्ट का सिस्टम जो है वही था उस जमाने में। तो ये खाजी लोग थे उसके अंडर में जो करते थे। नेक्स्ट प्लीज, इसके बाद क्या चीज़ होना पड़ता स्टेट को एडमिनिस्ट्रेट करने, आर्मी, मिलिट्री। अब मिलिट्री कहाँ पे चलती, इंटेलिजेंस पे चलती, आपको मालूम रहना पड़ता, इंफॉर्मेशन रहना कि आपके दुश्मन कहाँ से हमला कर रहे हैं, कौन आ रहा, कौन क्या कर रहा। तो इसके लिए एक बहुत बड़ा जी There was tanks. No, there were no tanks. There were no tanks. Early use of some weaponry was there. In the time of the last Nizam, of course, tanks were there. But by that time, Hyderabad did not need any tanks. I will tell you why later on. Arms have to be there. Army has to be armed. A sword is also considered an arm. A firearm or a gun is also an arm. So you had all that. Tanks were not there in the early period. Not certainly not in the time of Nizam Ali Khan. But there were other methods of warfare. Already gunpowder had come a long time back. War using cannon was there. तोप जिसे कहते हैं, इसलिए आप देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है नीचे, व्हाट वर द डिविजन्स, तोपखाना भी है, वेरी इंपॉर्टेंट डिविजन ऑफ द आर्मी। देयर वाज अ होल डिविजन व्हिच वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेंटेनिंग, प्रोड्यूसिंग, कीपिंग रेडी द तोप्स। तोप ही टैंक बनी बाद में, उसको जब मोबाइल कर दिया गया तो टैंक बन गई। पहले उसको पहिए लगाए, आप देखे अब टूट गए हो असेंबली के सामने, दो पहियों पे तोप रखे हुए हैं थे, एटलीस्ट आई डोंट नो व्हाट द कंडीशन इज, कई और जगह देखे होंगे आप पहियों पे लगाते थे। तो वो मोबाइल, उसको फिर एक म्यूजियम में गए, अगर आप पब्लिक गार्डन के म्यूजियम में, वहाँ एक फील्ड गन है जिसमें सामने एक लोहे का पट्टा लगा हुआ है ताकि जो फायर कर रहा उसको दूसरे जने मार नहीं सकना, वो प्रोटेक्शन है। उसके बाद उसको बंद करके टैंक बनाए। तो ये जो है वो थे, इसमें जो है क्या चीज़ें देखिए आप, इंटेलिजेंस बोले तो इंटेलिजेंस कौन है, न्यूज़ रिपोर्टर्स। हर गांव में एक वाकया नवीस बोल के रहता था आदमी, उसका काम ये था सुबह से शाम तक, हर गांव में सुबह से शाम तक कौन क्या करा लिख के रखना, उन्हें लिख के उन्हें अपने सुपीरियर को भेजना, सुपीरियर देख के उसको समराइज करता, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है तो उन्हें जो है सूबे को भेजता, सूबा देखता, सूबेदार देख के बोलता ये चीज़ें तो बेकार है, चलता अपन संभाल ले सकते, ये चीज़ें जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को जाना। तो वहाँ से हैदराबाद को आता था, वो हैदराबाद को आया तो फिर यहाँ जो है उसकी समरी करके प्राइम मिनिस्टर के सामने रखते थे। प्राइम मिनिस्टर देख के जो चीज़ डील कर सकते थे, जिसमें परमिशन लेना है निज़ाम का, उसका फिर बिल्कुल फाइनल सिनॉप्सिस निज़ाम के सामने जाता था। ये डेली बेसिस पे होता था। तो उसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी थी, लिखने वाले तो गांव में रहते, कम्युनिकेशन। दैट इज वाई फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग द मुगल्स गेव इम्पॉर्टेंस एंड टुक सीरियसली द डाक सिस्टम। डाक उसमें कई किस्म के होते थे डाक, एक तो जो है डाक चौकी होती थी, डाक चबूतरे होते थे। अगर आप कारवान की तरफ कहीं गए तो वहाँ आपको राइट पे एक पुलिस स्टेशन मिलेगा, उस पर लिखा हुआ है टप्पा चबूतरा है, एक जगह हैदराबाद में। क्या है वो, क्या होता था टप्पा चबूतरा बोले तो, चबूतरा तो गायब हो गया,
पुलिस स्टेशन नहीं था, टप्पा चबूतरा था, एक एक प्लेटफॉर्म बना हुआ रहता था जिसपे जो पोस्ट मास्टर के जैसा एक आदमी बैठा रहता था, दिल्ली से इधर से उधर से वो हरकारे आते, हरकारा बोलते जो लेके रनर्स रहते थे, जो भागते थे बैग लगा लेके, एक से घोड़ों पे जाते थे बस इलाकों में पोस्ट, तो एक से दूसरी जगह, दूसरे से तीसरी जगह पोस्ट जाके जल्दी से जल्दी 3-4 दिन के अंदर दिल्ली से हैदराबाद भी जो है पोस्ट पहुंचने के इंतज़ाम थे, सुपर एक्सप्रेस वो ज़माने में। वो ज़माने में ये नहीं था आज आप ये उठा के फ़ोन किसी से भी कभी भी बात सकते, देख सकते आप बात को। उस ज़माने में टेलीफोन भी नहीं था, वो रेडियो वॉकी टाकी भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, आदमी को लेके जाना पड़ता था चीज़, समझे। कम्युनिकेशन वॉज वेरी इम्पॉर्टेंट, और कम्युनिकेशन करने के लिए वो बाद में धीरे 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 पहले पोस्टल सिस्टम शुरू हुआ, फिर रेलवे आई तो और तेज़ जाने लगा, फिर उसके बाद टेलीग्राफ, रेल के साथ टेलीग्राफ आया तो टेलीग्राम भेजते थे मैसेज, उसके बाद फिर ऐसे धीरे धीरे आगे बढ़ाओ। तो ये चीज़ें एडमिनिस्ट्रेशन की, पोस्टल एडमिनिस्ट्रेशन भी है उसमें, तो ये इम्पॉर्टेंट वहाँ के डिपार्टमेंट्स थे जो चलते थे, और ये अहम थे बहुत, इसके बगैर एडमिनिस्ट्रेशन वॉज नॉट पॉसिबल। नेक्स्ट प्लीज। इसके अलावा एक और डिपार्टमेंट होता था हाउस होल्ड और कारखाना। हाउस होल्ड मतलब निज़ाम का पर्सनल, उनकी फैमिली का देखभाल जो रहता वो बहुत इम्पॉर्टेंट पोजीशन हुआ करता था, उसमें कई चीज़ें रहती थी, सिर्फ हाउस होल्ड में निज़ाम और उनके नहीं रहता, बल्कि निज़ाम ट्रैवल जब करते थे जो शामियाने जाते थे पूरी सिटी के बराबर रहते थे, वो हज़ारों लोगों की आर्मी चलती थी, और निज़ाम के जो साथ जो चलते थे जो नॉन फाइटिंग पीपल, दे वुड बी इन हंड्रेड्स इफ नॉट थाउजेंड्स, सो एवरीवन हैड टू हैव क्वार्टर्स मेड, बेड्स, सोना, खाना पीना, दैट वाज द हाउस होल्ड। और कारखाने, कारखाना जो है वो मुग़लों के ज़माने से है, ये आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स की चीज़ें हैं, तोप बनाना भी एक कारखाना था, पेंटिंग का कारखाना था, म्यूज़िक का कारखाना था, इस किस्म के क्राफ्ट्स के जो है वो निज़ाम अपने कंट्रोल में इम्पॉर्टेंट कारखाने रखते थे, जैसे मैन्युस्क्रिप्ट राइटिंग है वो, समझे आप। अब ये बोलिए आप, इसमें मनसबदार हैं कंटिंजेंट्स लिखा है, कंटिंजेंट मतलब टुकड़ियाँ, तो हैदराबाद में है कुछ नामा है, जगह ख़त्म हो गई, आर्मी कहाँ कहाँ थी पुराने हैदराबाद में, गोलकुंडे किले में थी जी, अपने खरीब बोलो, ये मोदमजाई मार्केट मालूम आपको, वहाँ एक जगह है रिसाले अब्दुल्ला बोलते हैं, क्या है वो, अब्दुल्ला साहब कौन तो भी कमांडर थे, उनके अंडर में 200-300 फौज थी, उनकी कैंप था वो, रिसाला था उनका, वहाँ उनके रिसालेदार बोलते थे उनको, वैसी उससे ज़रा ज़्यादा लोग रहे तो उसको क्या बोलते थे, छावनी बोलते थे, किसकी छावनी है, चंचलगुड़े के करीब कोई रहते, क्या है चंचलगुड़े के पास, छावनी नादेली बैग, नहीं सुने नाम, हाँ जियो उर्दू के ही है, क्योंकि छावनी नादेली बैग नहीं है, then try to talk in Urdu, because I firmly believe that if you don't have command on your mother tongue, then you cannot have command on over any language, because it's very difficult. I tried. You excel in the language in which you think. कौन सी ज़बान में सोचते बीवी आप, उर्दू में सोचते हैं, अंग्रेजी में सोचते हैं, it is impossible to think in English all the time. आप बिल्कुल सोच के नहीं, मैं खाली अंग्रेज़ी में सोचूंगी बोल के बैठे तो क्या आएगी, मगर आप आम तौर पे जा रहे हैं, सबकॉन्शियसली आप सोचते रहते हैं ना कि आज मैं यहाँ जाना है, अरे अम्मी को ये बोली थी, बाबा ये बोले थे, नहीं करी, ये सब उर्दू में सोचते हैं, अपन अंग्रेज़ी में नहीं सोचते,
तो वो जबान पे अगर आपको कमांड है तो हर चीज पे आपको कमांड है। दूसरी बात यह है, हमारे ज़माने तक हमारी उर्दू फिर भी थोड़ी बेहतर है आप लोगों से, इसलिए है कि हम जो है हिंदी गाने सुनते थे और हिंदी गाने में पोएट्री रहती थी। आजकल पोएट्रीज नहीं है आजकल के गानों में, क्या बोल रहा वो समझ में नहीं आता उन्हें, तो गाना क्या है नहीं मालूम। आप पुराने कोई भी गाने ले लीजिए, लता, रफ़ी, मुकेश, ऐसा नाम सुने होंगे ना लोगों का, ऐसे सिंगर्स थे पहले, तो उनका किसी का भी गाना ले लीजिए, उसमें आपको ये सब वर्ड्स मिलेंगे जो मैं बोल रहा हूँ। अब वो इत्तेफाक से क्या है, अपने पास इंडिया में उसको हिंदी पिक्चर बोलते हैं। हिंदी पिक्चर में हिंदी कहाँ है ढूंढना पड़ता आपको, पूरी उर्दू चलती, इस वास्ते वही उर्दू बोल रहा हूँ बोला मैं। देखिए आप क्या हो रहा, आपने तरफ देखिए, गाने सुनिए, आज भी जो पॉपुलर गाने हैं वो उर्दू ही हैं, और ये ज़बान से बच के कोई कभी नहीं जा सका ना जा सकेगा, क्योंकि इंडिया की अगर हिस्ट्री लिए मॉडर्न इंडिया की, तो आज़ादी की लड़ाई लड़े थे, आज़ाद हुए हम, तो आज़ादी की लड़ाई में सबसे पहला नारा क्या था, इनकलाब जिंदाबाद। कौन सी जबान है बीबी? उसके बाद आज क्या बोलते अपने लीडर, हाँ आज तो खैर कुछ क्या क्या की बोल रहे हैं, पहले बोलते थे गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ क्या है जबान, तो आज़ाद इनकलाब जिंदाबाद से लेके गरीबी हटाओ तक उर्दू में ही लड़े पूरा। अब ये बोलते कि उर्दू नहीं है हिंदी है। दिल्ली में एक पार्टी फॉर्म हुई जो पूरे दिल्ली को हिला के रख दी, क्या नाम था पार्टी का, आम आदमी क्या है बीबी, हिंदी है ना, आम हिंदी है ना आदमी हिंदी है, क्योंकि अफसोस की बात है आजकल आदमी वैसे कमी है, मगर यह कि ना आम हिंदी है ना आदमी हिंदी है, आम आवाम ये जो है सब हमारे ज़बान के वर्ड्स हैं, वो ज़बान जो यहाँ डेवलप हुई, और हम ये हमारे ओरिजिनल वर्ड्स नहीं है, हम ये बोरो करें फारसी अरबी से, संस्कृत से, तेलुगू से, मराठी से, समझे आप, तो ये बोरो करके यहाँ पैदा हुई सो ज़बान है उर्दू, तो उर्दू के बगैर कोई काम कभी न चला है न चलेगा। आगे अपन बहुत देर कर दे रहे हैं बातों में, नहीं नहीं मगर कुछ फ़ायदा हो रहा आप लोगों को, नहीं मैं ऐसे ही बोलते जा रहा हूँ। अब अपन आते हैं कौन, सेकंड निज़ाम, निज़ाम अली ख़ान, इन्हों आए हैदराबाद को 1740-1760 के बीच के पीरियड में, इन्हों फैसला करे कि औरंगाबाद महफूज नहीं है, उधर से अंग्रेज़ा भी थे मराठे भी थे, तो बीच सेंट्रल पोजीशन में आना, बल्कि सेंटर में हैदराबाद शहर था, तो हैदराबाद शहर को कैपिटल बनाए फिर से उन्हों, तो 1687 में गोलकुंडा के फॉल से लेके 1740-1760 एग्जैक्ट डेट नहीं, उसमें बहस है, बाज लोग बोलते 1740, बाज लोग बोलते 1760, 1740 में जो है कंस्ट्रक्शन शुरू हो गया था दीवारों का, टूटे फूटे थे दीवारें, हैदराबाद फोर्टिफाइड सिटी नहीं है, किला गोलकुंडा है, हैदराबाद जो है मिनिमम वॉल्ड सिटी है, खाली एक वॉल थी जो आसानी से तोड़ी जा सकती थी और कई बार तोड़ी गई मुगलों के ज़माने में। तो निज़ाम अली ख़ान 1760 में जो है इन्हों वॉल बनाए और इनका रेंज स्टार्ट हुआ, तो इन्हों हैदराबाद मुंतकिल करे। जी बिफोर please we'll take it up ji how much can you send by a bird how much you cannot write a whole report and send it has to be very short message
birds were used in extreme cases in military situation when small messages were to be sent. There are still places where you can see the cages, where the cages for the pigeons were kept. That was only for the military, and it was not only the Nizam. Before that, the Mughals, and even today, I believe the division is still there in Britain, and some armies they still have. Those are called homing pigeons. ये pigeons की खासियत ये रहती है, आप यहाँ से पाले उनको इस घर में, यहाँ से आप उनको 1,000 किलोमीटर भी ले जाके छोड़ देते हो, उन्हें सीधा उड़ के यहीं चाहता. तो what was done? Homing pigeons were taken along on to battle. वहाँ मगर उसके पैर को कितना बनेंगे आप, ज़्यादा से ज़्यादा एक 10-15 वर्ड्स लिख के भेज सकते हैं आप, तो इमरजेंसी मैसेज जा सकता है उससे. मगर इमरजेंसी मैसेज से जो है आपका काम चलने वाला नहीं है. और यह है कि देर इज ऑलवेज एन एलिमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी. कबूतर पहुंचा नहीं, रास्ते में कोई दूसरा परिंदा खा गया उसको, उन्हें कुछ हो गया उसको, कोई मार दिया उसको, कुछ भी हो सकता. तो ये जो रेगुलर कम्युनिकेशन था, इसके पोस्टल रनर्स होते थे, हरकारे कहते थे उनको. आज भी जो है हमारे यहाँ एक हैदराबाद के बहुत बड़े हिस्टोरियन हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एच राजेंद्र प्रसाद उनका नाम है. एच का मतलब हरकारा, तो उन्होंने ख़ानदानी हरकारे हैं, उनके बाप दादा पोस्टल डिपार्टमेंट के थे. अब ये इत्तेफाक की बात है कि उन्होंने गवर्नमेंट में काम करे तो उनको चीफ पोस्ट मास्टर जनरल बना दिए, उन्होंने रिटायर हुए एज पोस्ट मास्टर जनरल, किताब भी लिखी है उन्होंने आसिफ जयों पे. तो एच राजेंद्र प्रसाद जो है हरकारा राजेंद्र प्रसाद, तो उनके बाप दादा जो है हरकारे थे, पोस्टल डिपार्टमेंट के इंचार्जस थे. तो उन्होंने बहुत ही फख्र से जो है अपना नाम बताते कि मैं हरकारा राजेंद्र प्रसाद हूँ. नेक्स्ट, क्या हुआ निज़ाम अली खां के ज़माने में? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर इन वन पर्सन हो गया. निज़ाम जो है कैंपेन पर रहते थे, मिलिट्री कैंपेन पे, क्योंकि बहुत ही टर्बुलेंट टाइम्स थे, ही वॉज कॉन्स्टेंटली एट वॉर एंड एडमिनिस्ट्रेटिव, तो समवन हैड टू टेक केयर ऑफ डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन. सो ही क्रिएटेड द पोस्ट ऑफ द दीवान. दीवान मतलब मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, और उनको पूरा जो है पावर दे दिए, कंसोलिडेट कर दिया ऑलमोस्ट द एंटायर पावर, इंक्लूडिंग अ पार्ट ऑफ द आर्मी. आर्मी का एक हिस्सा जो डायरेक्ट स्टेट कंट्रोल में था वो उनको दे दिया. उसके अलावा क्या था, मैं जैसा बोला आपको, रिसालेदार थे, ये थे मनसबदार थे, इन लोगों को तो अपने आर्मी से थे, मगर जो स्टेट के अंडर हुकूमत जो उनको तनख्वाह जो देती थी वो ट्रूप्स जो है उन्होंने दीवान के अंडर में कर दिए. और इस ज़माने के दूसरे पोस्ट क्या थे, पेशकार. पेशकार का पोस्ट इंट्रोड्यूस हुआ, वो था असिस्टेंट मिनिस्टर, वो लायजन करते थे निज़ाम और प्राइम मिनिस्टर के बीच में, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट था. ख़ानदानी पेशकार जो है वो महाराजा बहादुर की फैमिली थी. महाराजा बहादुर कौन थे वो अपन बाद में देखेंगे. माल और दीवानी, माल किसको बोलते हैं, फाइनेंस सबसे, तो रिकॉर्ड दफ्तर, दफ्तर्स बोल के. अभी भी आप आर्काइव्स डिपार्टमेंट में गए तो आपको वहाँ कैटलॉग्स जो मिलेंगे, जो पुराने कागज़ा मिलेंगे निज़ाम के ज़माने एडमिनिस्ट्रेशन के, तो दफ्तर के नाम से मिले, दफ्तर माल, ये दफ्तर, वो दफ्तर, वो दफ्तर, वो दफ्तर, 9 या 12 दफ्तरों के वहाँ पूरे रिकॉर्ड्स हैं. उसके अलावा खाजी और कोतवाल जैसे पहले था वो तो चलते रहा. नेक्स्ट, मगर मैं जैसा बोला आपको, पाएगा जो नोबल्स थे उसमें सबसे ऊंची दर्जे के जो नोबल्स थे उनको पाएगा बोलते थे. उनको ह्यूज एस्टेट दिया गया था क्योंकि उन्होंने निज़ाम की पर्सनल बॉडीगार्ड भी उन लोगों के पास से ही आता था. तो ये पाएगा, मनसबदार, फौजदार, रिसालादार, ये जो है मिलिट्री चीफ्स थे जिनको पूरी इंडिपेंडेंट जिम्मेदारी थी. नेक्स्ट, अब आप आए ये साहब पे, दीवान देवड़ी वाले, तुराब अली खां, साला जंगवान, इनके ख़ानदान के पूरे लोगों, कई इसमें
आठ दस पंद्रह कितने आने वालों प्राइम मिनिस्टर्स बने, बीजापुर के भी प्राइम मिनिस्टर्स रहे, बाद में जब मुगलों के साथ हो गए तो हैदराबाद के प्राइम मिनिस्टर है, सालार जंग 1, 2, 3 ऑल ऑफ देम, ये दादा हैं यूसुफ अली खान जिनके नाम से सालार जंग म्यूजियम है, उनके दादा हैं ये, बहुत पावरफुल प्राइम मिनिस्टर थे हैदराबाद के, ये नासिरुद्दौला, अफजलुद्दौला और महबूब अली पाशा की बचपन के ज़माने में प्राइम मिनिस्टर रहे, बहुत लंबा पीरियड है इनका जी। दैट इज़ व्हाट आई एम टेलिंग यू, द थ्री निज़ाम्स, नासिरुद्दौला, अफजलुद्दौला एंड महबूब अली पाशा इन्फेंसी, ओके, he was made prime minister first in 1853 when Nasiruddin was the Nizam. 1857-58 there was a revolt in India, first war of independence hum kehte hain, angrez usko sipahi mutiny kehte hain, there was a rebellion against the British, there was a rebellion in Hyderabad also, people attacked the residency, but Salar Jung one decided that he should support the British and we should stay with the British. It was a wise decision, keeping in mind what happened later on in Delhi. Bahadur Shah Zafar ko pakad ke le gaya ke Rangoon mein dal diye, Mughal saltanat khatam ho gayi, at least Hyderabad survived, ye uska justification aap de sakte hain. To unhone, they came down heavily on those revolters और ये फोर्थ निज़ाम के प्राइम मिनिस्टर थे पहले दीवान। 1857 में फोर्थ निज़ाम का इंतकाल हुआ, फिफ्थ निज़ाम कौन थे, अफजलुद्दौला, अफजलुद्दौला बिकेम द निज़ाम ऑफ हैदराबाद इन दैट वेरी टर्बुलेंट पीरियड, जब रेजिडेंट और सालार जंग पे अटैक भी हुआ, अटेम्प्ट टू मर्डर देम, वो सब चीज़ें वो टर्बुलेंट पीरियड इन्होंने संभाल के लेके चले। फिर अफजलुद्दौला के ज़माने में द ब्रिटिश सेड नाउ यू आर नॉट द निज़ाम, यू आर नॉट द एडमिनिस्ट्रेटर, आइदर डिक्लेयर योर सेल्फ किंग और कंसिडर अस सुपीरियर टू यू एंड बिकम नोन एज आवर एडमिनिस्ट्रेटर। वाई? बिकॉज इन डेली finally the last vestiges of the Mughal empire had ended, token king the na Bahadur Shah Zafar aakhri emperor the 1857, magar unka koi power nahi tha, magar naam ke liye to no the aur unhi ke naam pe Hyderabad mein hukumat hoti thi, Hyderabad mein sikka jo chap banta tha, sikke pe nizam ka naam kabhi nahi hota tha Afzalud-Daula ke zamane tak, मुग़ल बादशाह जो भी है उसका नाम रहता था, खुतबे में पहले मुग़ल बादशाह का नाम लिया जाता था बादशाह का, तो ये साइंस थे जिससे ये अपने आप को मुग़ल सबॉर्डिनेट मानते थे, मगर थे कुछ नहीं, उसको बोलते डिफैक्टो एंड डी ज्योरी देवर जो है डिक्लेयरिंग दैट टू बी सबसर्वियंट, बट डिफैक्टो दिल्ली हैड नो कंट्रोल ओवर देम, मगर एक वो था ये जो नमक का चक्कर था, जो पहले निज़ाम ने कहा था कि मैं नमक हरामी नहीं करूँगा, मैंने मुग़लों का नमक खाया है, आई कैन नॉट गो अगेंस्ट देम, इन टोकन वो अपनी नाराज़गी की वजह से आके अलग से खामोश से यहाँ हो गए, मगर कभी ये नहीं बोले कि मैं बादशाह हूँ। दिल्ली से कभी फरमान आता था तो शहर के बाहर जाके वो फरमान लेके अपने सर पे उठा के लाते थे, जस्ट टू शो रेस्पेक्ट कि दिस इज़ फ्रॉम माई सुपीरियर ऑफिसर, ये और बात थी, दिल्ली का कोई कंट्रोल नहीं था। तो यहाँ क्या हुआ, सालार जंग ये बोले कि अब ये वक्त आ गया कि आप अपने आप को डिक्लेयर करो, उसके बाद से अफजलुद्दौला के बाद से आपको हैदराबाद के सिक्के पे निज़ामों का नाम मिलता, उससे पहले सब मुग़लों का नाम है, मुग़ल बादशाहों का नाम है, ठीक है। तो फर्स्ट कॉइन ऑफ हैदराबाद विल बी अफजलुद्दौला, सेकेंड विल बी महबूब अली पाशा, थर्ड विल बी उस्मान अली खान, या तीन बादशाहों के आपके सिक्के मिलते हैं आपको नाम में। पहले क्या होता था, मुग़ल एम्परर का नाम रहता था, खाली अल्फ़ाबेट रहता था, अफजलुद्दौला के पहले दौर के देखे आप तो अलीफ लिखा हुआ था, मुग़ल एम्परर का नाम और उसमें अलीफ लिखा हुआ था, अलीफ सिग्निफाइज दैट इट वाज इशूड
भाई अफजलुद्दौला। खैर वो लंबी बातें हैं, उसमें जाना नहीं है अपने। वो करे क्या सालार जंग? सालार जंग ये बोले 1857 के बाद अब हालात जो है बहुत बिगड़े हुए हैं, मॉडर्नाइज करना चाहिए, टाइम्स आर चेंजिंग, वी हैव टू कीप अप विद टाइम्स। सो एंड देयर वाज प्रेशर फ्रॉम द ब्रिटिश ऑल्सो, सो सालार जंग मॉडर्नाइज द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हैदराबाद। और क्या करे, चार मिनिस्टर्स बन अपने अंडर में अपॉइंट करे मिनिस्ट्रीज। ये रीजेंसी जब थी उस जमाने में थोड़ा तबलिया, रीजेंसी क्या थी, महबूब अली पाशा की उम्र 3 साल की थी शायद, जब 2.5-3 व्हेन हिज फादर पास्ड अवे एंड ही बिकेम द निजाम। अब 2-2.5 साल का बच्चा हुकूमत तो नहीं कर सकता ना, एडमिनिस्ट्रेशन नहीं करता, तो को पहले को रीजेंट्स बाद में सिंगल रीजेंट अपॉइंट किए। रीजेंट क्या रहता, बादशाह के नाम पे हुकूमत करना, वो जिम्मेदारी दी गई थी सालार जंग को। इनके साथ अमीर पायगा भी थे, तो ये दोनों मिलके वो तो रीजेंसी के ज़माने में क्या था, सालार जंग प्राइम मिनिस्टर थे और रीजेंट थे। नेक्स्ट प्लीज। और शम्सुल उमरा जो अमीर थे पायगा के, ये को रीजेंट थे, दोनों मिलके फैसले लेते थे, मगर पावर ज़्यादा सालार जंग के पास था क्योंकि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर भी थे। नेक्स्ट प्लीज। पेशकार जो निज़ाम और प्राइम मिनिस्टर के बीच में काम करता था, वो पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था क्योंकि टोकन ही सही निज़ाम 2.5 साल के 3 साल के निज़ाम के सामने पेश हो के नज़र देना ज़रूरी था और टोकन अप्रूवल लेना। तो पेशकार जो है वो निज़ाम के बिहाफ पे चीज़ें कुछ चेक करते थे। ये महाराजा नरेंद्र प्रसाद जो है महाराजा किशन प्रसाद के नाना। इसके अलावा क्या था, नेक्स्ट, 4 से 5 मिनिस्टर्स थे, रेवेन्यू, जस्टिस, पुलिस। तो अब क्या हो रहा, पावर एक आदमी के पास से कई लोगों के पास जा रहा। साहब हाउ आर वी ऑन टाइम, प्लीज रिमाइंड मी इफ आई हैव टू गो फास्ट। नेक्स्ट, आई थिंक वील आई वोंट गो इन सो डिटेल, जस्ट गिव देम अ ब्रीफ। चलिए नेक्स्ट बोलिए। उसके बाद जो है पावर डिस्ट्रीब्यूट करते गए, एक जगह नहीं रहना, कई लोगों के पास रहना पावर। तो 1868 में क्या हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन के डिपार्टमेंट्स हुए और ऐसे ऐसे डिपार्टमेंट आए जो कभी थे नहीं। कस्टम्स आया, स्टैम्प्स तो रजिस्ट्रेशन के पेपर्स, फॉरेस्ट, मिंट, एजुकेशन, देख रहे हैं आप कहाँ से कहाँ आ गए। वहाँ जो है निज़ाम बैठे हुए थे, अतराफ में उनके 25 नोबल्स बैठे हुए थे, उनला मिलके फैसला कर ले रहे थे जबान मुँह ज़बानी। अब हर चीज़ एक तरीक़े से होने लगी, ये सब सर्वे, सेटलमेंट, सेंसस, गजेटियर। और उसके बाद से एक काउंसिल फॉर स्टेट बल के बाद बनाए, जिसमें 3 अमीर पाएगा के थे, प्राइम मिनिस्टर थे, पेशकार थे और निज़ाम खुद एडमिनिस्टर कर रहे थे। नेक्स्ट प्लीज। ये जो है पुराने ज़माने का एडमिनिस्ट्रेशन था, ये अब हो रहा था। पहले क्या था, निज़ाम बैठे हुए हैं, कौन ये पूरे जो है उनके नोबल्स एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, उसमें एक वो टोपी वाले साहब दिख रहे हैं आपको लेफ्ट पे, कौन है उन्हों, हाँ नो ब्रिटिश एवर तो गुस्से में आ जाता उन्हें, ही वॉज फ्रेंच। मूसाराम बाग कहाँ है मालूम, वो मूसाराम है, वो मूसाराम, एक तो मूसा फिर राम पहले मिल गया, हैदराबाद में छोटे तो ऐसी चीज़ा, तो मूसा राम मिला के उसका नाम रख दिए। उसका नाम था मॉन्शो रेमन, रेमो जो है वो फ्रेंच जनरल था और तोप बनाने का माहिर था। आई विल फिनिश इट बेटा, उसके बाद कीप योर क्वेश्चन रेडी विथ यू, अदरवाइज व्हाट विल हैपन, वी हैव लेस टाइम, सो प्लीज़ रिमेंबर योर क्वेश्चन, आस्क मी आफ्टरवर्ड्स। तो मॉन्शो रेमो जो है तोप बनाने के एक्सपर्ट थे, क्या बनाए इन्हों, तोप का सांचा बोलते थे पुराने हैदराबाद में उर्दू में, आबिद की शाप बोलते थे हम लोग, आप लोग एबिड्स बोलते हैं उसको अंग्रेजी में, नहीं तोप का सांचा कहाँ है, एबिड से ज़रा चढ़ो चढ़े तो गन फाउंड्री बोलते हैं, अंग्रेजी में बोले तो आप ना समझते, उर्दू में नहीं समझते। आलिया की मस्जिद है, उसके सामने गली है, गली में गए तो तोप का सांचा, तोप का सांचा मतलब ये गन फाउंड्री, ये मॉन्शो रेमो कायम करे थे। फ्रेंच ट्रूप्स थे अपने पास, उनका कैंप था ये एरिया जो अब हम उसको, उनका बाग था, वहाँ रहते थे
और उनकी आर्मी वहीं थी। बाद में अंग्रेज भगा दिए उनकी आर्मी को, उनका इंतकाल हुआ। निज़ाम से बहुत दोस्ती थी उनकी, बहुत करीब थे निज़ाम के, उनके बगैर कोई काम नहीं होता था। देख रहे ना आप, दरबार में भी टोपी पहन के बैठे हुए। उनको यहीं दफन करे, कहाँ करे? एग्जैक्टली इन हैदराबाद, तोप पे। अरे नहीं यार, नहीं उड़ाए उनको तोप से। मूसाराम बाग जो बता रहे हैं, बिल्कुल बाग जो था वो पूरा लम, अब जो है वो बहुत बड़ा एरिया था उसका। उसके पास एक पहाड़ी थी, वो पहाड़ी के ऊपर उनका मकबरा है और एक पवेलियन बनी हुई है, उसको बोलते हैं मॉन्श्योर रेमंड स्टोम। आजकल रेमंड स्टोम बोलते हैं। आप लोग आजकल देख, कोई कॉलेज आ गया है वहाँ सेंट जोसेफ, टीवी टावर है आसमानगढ़ पैलेस, आसमानगढ़ पैलेस बोल के वहाँ टीवी टावर है ना, वो पहाड़ी के ऊपर जाके आप। टीवी टावर कहाँ है वो भी नहीं मालूम आप लोगों को? अरे यार मैं आउटडेटेड हो गया मैं। हाँ दिख रहा नहीं है, ये भी है। एक पहाड़ के ऊपर मलकपेट से आगे, जो मैं मुसाराम बाग बोल रहा हूँ उसके करीब, मलकपेट जाए, मलकपेट में पहाड़ के ऊपर एक बहुत ऊंचा टावर लगाए थे जब हैदराबाद में पहले टीवी आया था। अब के वैसा 100 चैनल नहीं थे, एक ही था दूरदर्शन, ब्लैक एंड व्हाइट आता था, वो भी पैथेटिक था हमारा ज़माना। सोचो ज़रा आप लोगों का कितना ज़बरदस्त है ज़माना। खैर चलो, वो मॉन्श्योर रेमो है उन्होंने, रेमंड जो है फ्रेंच थे उन्होंने, बाद में अंग्रेज़ टेक ओवर करे। और मैं वाली पाशा के ज़माने में जो है जो चेंजेस आए, कानून चाहे मुबारक लाके उन्होंने जो है एक नया कॉन्स्टिट्यूशन लाए, दो काउंसिल बनाए, कैबिनेट काउंसिल और लेजिस्लेटिव काउंसिल। इसमें जो है अलग अलग डिपार्टमेंट्स थे। अब एडमिनिस्ट्रेशन आजकल के एडमिनिस्ट्रेशन के वैसा कुछ लगने लगा आपको। आगे ये कौन है पढ़ के बोल रहे हैं? नहीं मैं नहीं डालना था नाम। 1911 में इनके वालिद का इंतकाल हुआ, महवली पाशा का। महवली पाशा क्या थे? सबसे पॉपुलर निज़ाम थे हैदराबाद के, समझे? बहुत ही हमदर्द, गरीबों के वास्ते हमेशा केयर करते थे, बहुत अपनी जान माल हर चीज़ जो है अपनी रियाया के वास्ते खर्च करने के लिए तैयार थे उन्होंने हमेशा। आसिफ को जान और माल से अपने नहीं दरेग, गर काम आए खल्क की राहत के वास्ते। मेरे को अपनी ज़िंदगी का परवाह है ना, मेरे को अपनी पैसे जायदाद की परवाह है, अगर ये मखलूक के राहत कोई उनको आराम पहुंचाने के लिए काम आ सके। ये बोले कौन? महवली पाशा। उनके इंतकाल के बाद उनके बेटे उस्मान अली खां, द 7th निज़ाम, लास्ट रूलिंग निज़ाम ऑफ हैदराबाद, उन्होंने आए। पहले अपने ज़माने में वही पुराना जो चल रहा था चल रहा, उसके बाद उन्होंने बोले नहीं अब जो है चेंज होना है। ये प्राइम मिनिस्टर ना समझ में नहीं आ रहे अपने आप को। इन्होंने थे जब पेशकार महाराजा बहादुर का पहला टर्म चल रहा था दीवानी का, उन्होंने बोले मैं नहीं कर सकता काम। महाराजा पुराने ज़माने के थे, लिबास भी जब तक पुराने ज़माने का पहनते थे। लोग जब सूटा उटा पहन गए, निज़ाम भी सूट पहनने लगे थे, महाराजा के भी सूट नहीं पहने। महाराजा वही अपना अचकन पहन के दरबार में आते थे, समझे आप? तो महाराजा बोले अपने ये नए ज़माने में चल रहा नहीं, खुदाफिज़ बोल के उन्हें हल्लू निकल गए पतली गली से। उनकी जगह पे कौन आए प्राइम मिनिस्टर? पहले प्राइम मिनिस्टर इनके कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। अरे वो इंडिया के नहीं आ रहे, निज़ाम के बोल रहा हूँ मैं। ये सालार जंग म्यूजियम गए, सामने स्टैचू खड़ा हुआ है, कौन थे उन्होंने? यूसुफ अली खां, सालार जंग सुवम 3rd, उन्होंने बने प्राइम मिनिस्टर पहले। फिर उन्होंने 2 साल के बाद, चूँकि उन्होंने कंफर्टेबल नहीं थे, उन्होंने का भी रैंक बहुत ऊंचा था, ज़रा अनबन हुई, उन्होंने छोड़ दिए। फिर उनके बाद और एक साहब पाएगा कि उन्होंने छोड़ दिए। 1914 में निज़ाम बोले कि बहुत हो गया, अब ये प्राइम मिनिस्टर ना बहुत सता रहे मेरे को, बोल के मैं डायरेक्ट मैं चलाता हूँ एडमिनिस्ट्रेशन, नो प्राइम मिनिस्टर। 1914 से लेकर 1990 तक डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन। इसी पे किताब है पूरी, मैं भी बोला ना हरका राज राजेंद्र प्रसाद साहब, उनका PhD थीसिस जिस पे ये निज़ाम खुद हुकूमत जो करे अच्छी करे नहीं करे उस पे करे। 1990 में नया कॉन्स्टिट्यूशन आया, उसमें एग्जीक्यूटिव काउंसिल कायम की गई पहले,
जिसमें अब जो है दीवान का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, प्राइम मिनिस्टर दीवान खत्म हो गया, अब बोले काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रहेगा और वो काउंसिल्स के जो है जो चीफ रहेंगे उनका नाम सदर आजम रहेगा उर्दू में, और अंग्रेजी में प्रेसिडेंट, तो प्रेसिडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव काउंसिल बोलते थे। आखिरी तक जो है यही था टाइटल, हैदराबाद के प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, मगर फॉर ऑल पॉलिटिकल पर्पसेस हर एक आदमी बोलता नहीं प्राइम मिनिस्टर ही थे, और हिस्टोरियंस भी लिखे हैं कई जगह प्राइम मिनिस्टर, बट टेक्निकली प्राइम मिनिस्टर का टर्म नहीं था, सदर आजम। नवाब सितारी भी सदर आजम थे, महाराजा बहादुर भी सेकेंड टर्म में नेक्स्ट सदर आजम ही हुए। अब इसके बाद निज़ाम जो है क्या क्या चेंजेस लाए वो हैं, अपन जल्दी आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव असेंबली, उसमें जो है लेजिस्लेटिव असेंबली अगला लीजिए, लेजिस्लेटिव असेंबली की ख़ास बात ये थी पहली बार आवाम का भी हिस्सा था एडमिनिस्ट्रेशन में, ये ख़ास बात थी। 1939 में क्या हुआ, काउंसिल बनी, उसमें इलेक्टेड मेंबर्स थे, नॉमिनेटेड मेंबर्स थे, 42 इलेक्टेड मेंबर्स थे, समस्थान जागीर, समस्थान क्या थे, बड़े बड़े स्टेट्स विद इन द स्टेट थे। उसमें देखिए आप कौन कौन लोग आए, मेडिकल प्रोफेशंस को अहमियत दी गई, ग्रेजुएट को अहमियत दी गई, पढ़े लिखों को, समझे आप, तो लेबर में जो इन्वॉल्व थे वो लोग, जो ज़िरात में थे वो लोग, ये लोग सबका जो है रिप्रेजेंटेशन रहना बोल के ये असेंबली कायम की। उसके बाद 33 नॉमिनेटेड मेंबर्स, उनको मालूम था निज़ाम को कि सब लड़के नहीं आ सकता, तो कौन, जो शेड्यूल कास्ट थे, जो वीकर सेक्शंस थे, ज़ोरास्ट्रियंस थे, क्रिश्चियंस थे, ये लोगों को उन्होंने बोले कि ये लोग होना इनकी नुमाइंदगी और नॉमिनेट करके आएंगे इन लोग। मैं बोलूँगा ये कम्युनिटी को पूछूँगा तुम्हारे पास है 5 लोग दो मेरे को, तो मैं जो है उनको रखूँगा। तो ये और फिर उस्मान यूनिवर्सिटी बन गई थी, पढ़ाई लिखाई हो रही थी, तो बोले नहीं उस्मान यूनिवर्सिटी का एक नुमाइंदा रहना ज़रूरी है हुकूमत में। तो इतना पावर था, देखिए एजुकेशन को इतना पावर दिया गया था उस्मानी लिखा के ज़माने में कि ग्रेजुएट्स को भी रिप्रेजेंटेशन था, आज भी है वो, मगर वो ग्रेजुएट को कुछ पावर नहीं रहता था, यहाँ उन्हें बोल सकता था। आप ग्रेजुएट असेंबली में जो कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूंसी में इलेक्ट हुए वालों को कभी बोलते हुए देखे कब, मैं तो कहीं नहीं देखा। नेक्स्ट प्लीज़, ये कौन है, ये हैदराबाद के फेवरेट प्राइम मिनिस्टर थे, महाराजा बोले तो और कोई नहीं था हैदराबाद में, हैदराबाद की पूरी हिस्ट्री में महाराजा बोले तो काफ़ी है, सब जने समझ जाते, महाराजा किशन प्रसाद बहादुर। इनकी ख़ास बात क्या थी, इन्हों दोनों पोस्ट पे करे, पहले दीवान भी थे इन्हों, 1901 से 1912 तक 11 साल के लिए दीवान थे इन्हों महबूली पाशा के ज़माने में, समझे, और फिर 11 साल उधर, 11 साल उस्मान अली खां के, और ये बहुत ही खूबसूरत पीरियड था हैदराबाद का, 1926 टू 1937, इसी में निज़ाम की सिल्वर जुबली मनाई गई, 25 ईयर्स ऑफ हिज रूल इन 1936-37। तो महाराजा के अंडर में हैदराबाद एक पीक पे पहुंचा, उस्मान अली खां और महाराजा मिलके जो है हैदराबाद को एक ऐसे पोजीशन पे पहुंचा है कि वो इट बिकेम द एनवी ऑफ द वर्ल्ड, और हैदराबाद को नज़र लग गई। नेक्स्ट, और जो है दूसरे तरीके के जो एडमिनिस्ट्रेशंस थे स्टेट के अंदर, कई और छोटे छोटे स्टेट्स थे जो बिल्कुल अपनी आर्मी थी, अपनी पुलिस थी, अपना एडमिनिस्ट्रेशन था, खाली पैसे निज़ाम को दे देना था। कौन थे, पाएगा थे, सारा जंग की बहुत बड़ी जायदाद थी उन, वो थे, फिर समस्थान थे, पुराने राजा हज़ारों साल से रूल कर रहे, काकतिया ज़माने में थे उन लोग राजा, फिर जब सल्तनत आया दिल्ली में तुगलक आए तो उनके ज़माने में उन्होंने राजा ही रहे, फिर जब बहमनी आए तो उन्होंने राजा रहे, फिर कुतुबशाही आए उन्होंने राजा रहे, फिर मुग़ल आए उन्होंने राजा रहे, फिर निज़ाम आए उन्होंने रहे, आज भी उन्होंने राजा ही कहलाते, राजे अपने जगहों पे कायम है। कौन है, नो द एट, दे आर मोर देन एट, दीज आर वनपर्ति गदवाली, बड़े हैं, बड़े समस्थान थे, जटपरवल वनपर्ति, वनपर्ति गदवाल की रानी अभी भी हैदराबाद में रहती हैं, थी, अब है नहीं, नहीं मालूम। वनपर्ति वाले ये जो मोदमजाई मार्केट है पूरा एरिया उनका है, समझे, और ये 8 छोटे समस्थान थे जो बाद में जागीरदार, छोटे समस्थानों में वो आप फोटो देखे होंगे आजकल, वो तेलुगु फिल्म एक्टर की वजह से मशहूर हो गया है वो,
डोमकोंडा फोर्ट है एक निजामबाद में, छोटा सा समस्थान है। राजा साहब डोमकोंडा जो है बहुत मशहूर थे। कौन थे राजा साहब? तेलुगु आदमी थे। उनको आप अभी पूछे मेरे को उर्दू है क्या जो बात कर रहे हैं। राजा साहब डोमकोंडा तेलुगु आदमी थे, उनके बाप दादा हजारों साल से तेलुगु ही बोलते थे। उनको उर्दू नहीं आती थी कभी भी, उर्दू नहीं आती थी उनके बाप दादा को, मगर उनका ये पोजीशन था। 100 किताबें लिखी है उन्होंने उर्दू में और अरबी में, फारसी में। ही डिडंट लर्न, ही बिकेम अ मास्टर। ही हैड एब्सोल्यूट कमांड नॉट ओनली ओवर उर्दू बट ओवर पर्शियन। राजा राजेश्वर राव असगर, असगर क्या है? तखल्लुस पढ़ते उर्दू में, शायरी भी करते थे, समझे आप। तो उन्होंने 100 किताबें लिखे हैं जिसमें से 50 डिक्शनरीज हैं। उतनी कॉम्प्रिहेंसिव डिक्शनरीज कोई नहीं लिखा, और 25 जबानों पे कम से कम उनको नॉलेज थी, और 12 या 14 पे जो है पूरा कमांड था उनको, इंक्लूडिंग अरबिक, इंग्लिश, उर्दू, पर्शियन, तेलुगु, हिंदी। एंड वन ऑफ हिज डिक्शनरीज इज स्टिल बीइंग पब्लिश्ड, नॉट इन इंडिया बट इन पाकिस्तान। द हिंदी उर्दू डिक्शनरी ऑफ राजा साहब is currently being published. I got a copy which is dated 2000. So, 2 years back, the latest 2020. The latest edition of Raja Sahab's dictionary is still being published in Pakistan. Ye the Hyderabad ke namvar administrators. Aur kyun the? Kyunki yahan ek syncretic cultural synthesis hua tha. Kya bole Raja Sahab? Raja Sahab Sufi apne aap ko, शाद अपने आप को सूफी कहते हैं। काफिर न कहो शाद को, है वो आरिफ और सूफी। शहदाए मोहम्मद है वो शहदाए मदीना, ये महाराजा किशन प्रसाद बोल रहे हैं। ये था हैदराबाद, समझे आप। और ये तो खैर महाराजा फिर भी जो है नॉर्थ इंडिया से आए थे, उर्दू बोलते थे, पंजाबी खत्री थे, रामचंद्र जी की नस्ल के थे, उसी उनकी औलादों में गिनते थे अपने आप को। तो वो कह रहे हैं काफिर न कहो शाद को, है वो आरिफ और सूफी। और सूफीज़म का इतना यहाँ चर्चा था, इतना इम्पैक्ट था कि लोग जो है उसी थॉट में घुले मिले थे। हिंदू मुसलमान ये सब नहीं मानते थे। खुदा कहाँ है बोले तो दिल में है बोलते थे। क्या बोले राजा साहब डोमकोंडा के राजा थे? जिधर मैं देखता हूँ उस तरफ है जाने जहाँ तू है, अल्लाह वर रहा हूँ। मैं जिधर देखता हूँ ना तू से अल्लाह ही अल्लाह है। जिधर मैं देखता हूँ उस तरफ है जाने जहाँ तू है, हरी में दिल में साकिन है, दिल के अंदर मेरे तू रहता है, मकीने लाम कहाँ तू है। और उसके बाद बोले ब्रह्मन धैर को जाए न जाए काबे को। ब्रह्मन जो है न मंदिर को जाएगा ना शेख जी, मतलब ये अब मुसलमान लोग आप काबे को जाएंगे जियारत को, कहीं को अगर उनको ये मालूम हो जाए कि तू हर दिल में रहता है, आया उन पर जो हो जाए कि हर दिल में निहायत हो, तू छुपावा है हर एक के दिल में, तो कहीं को जरूरत है इधर उधर भटकना, मंदिरों को ढूंढना है ढूंढना, तेरे को ढूंढने की जरूरत नहीं है, तो हर एक के दिल में। ये कौन बोले? क्या बोलते हैं ना तेलुगु बिड्डा, समझे, तेलंगाना का आदमी, खानदानी जिसके खानदान में पहले मैं समझता हूँ किसी को अरबी फारसी उर्दू से कोई वाकिफियत नहीं थी, वो यहाँ तक पहुँचे। तो ये थे जो है एडमिनिस्ट्रेटर्स। तो ख़त्म होने तक क्या हुआ हैदराबाद? व्हाट हैड दिस एडमिनिस्ट्रेशन अचीव्ड बाय द टाइम इट एंडेड? हमारे यहाँ अपनी यूनिवर्सिटी थी, उसमें ऐसी उर्दू मीडियम की थी यूनिवर्सिटी, आप सब जो उर्दू में जो है मेडिसिन कराते थे, यहाँ डॉक्टर्स थे उर्दू में, और किसी सब्जेक्ट में कम नहीं थे। मैं जो पहले आपको बोला अगर उर्दू में आप महारत हासिल कर लिए तो हर जबान पे कभी भी कर सकते, उस्मानिया का वही प्रिंसिपल था, उर्दू में पढ़ाते थे बट इंग्लिश वॉज अ मैंडेटरी सब्जेक्ट, एंड दे वे वेरी गुड टीचर्स एंड स्टूडेंट्स टुक इंटरेस्ट एंड देयर इंग्लिश वॉज बेटर देन वॉट अवर इंग्लिश इज और इंग्लिश अवर टीचर्स इज। इफ यू सी एट द प्रोफेसर्स ऑफ इंग्लिश उस्मानिया यूनिवर्सिटी, they are poets of Urdu. If you see poets of Urdu, they are masters in English. कौन है? उर्दू के एक मशहूर पोएट थे
जोश मली आबादी, नाम सुने होंगे आप, जोश मली आबादी को नौकरी कहाँ मिली? उस्मान यूनिवर्सिटी के इंग्लिश डिपार्टमेंट में। ही वॉज अ प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश बट ही वॉज द मोस्ट रिनाउंड पोएट ऑफ उर्दू। उर्दू के खुद राइटर्स का देख लो आप, कुरतुल ऐन हैदर अंग्रेजी, इलस्ट्रेटेड वीकली में लिखते थे उन्होंने अंग्रेजी के, एमए इंग्लिश करे। फैज़ अहमद फैज़ बहुत बड़े पोएट हैं अंग्रेजी। फिराक गोरखपुर पूरी इंग्लिश के प्रोफेसर। तो जबान, एक अपनी जबान जान ली है ना, उसके बाद हर जबान पे आप मास्टर हो सकते। तो हैदराबाद में हॉस्पिटल्स थे, मेडिकल कॉलेज था उर्दू मीडियम का, रेलवेज थे अपने, निज़ाम स्टेट रेलवेज, ट्रांसपोर्ट, एयरवे, रेडियो, हर चीज़ थी। इसके बाद थोड़े इमेजेस हैं, देखिए ये उस्मान यूनिवर्सिटी है, ये सबसे ग्रेटेस्ट लर्निंग इंस्टीट्यूशन था। और आर्किटेक्चरली निज़ाम खुद बोले कि ये मेरी यादगार है, मेरी निशानी, लास्टिंग टेस्टिमनी टू माय रूल। ये पेंटिंग है जो आर्किटेक्ट बनाया था नक्शा हमारे उस्मानिया दवाखाने का, वो है। रेलवेज आ गए थे हैदराबाद में, रेलवेज आने से टूरिज्म भी आ गया था नेक्स्ट। तो आप अजंता एलोरा की सैर भी कर सकते थे उस ज़माने में, रेलवे में बैठ के जाके। बस सर्विस थी हैदराबाद की नेक्स्ट। फायर सर्विसेज थे ऑफकोर्स अंडर द रेलवेज फर्स्ट बट देन लेटर इंडिपेंडेंट। पुराना फायर इंजन है हैदराबाद का, हमारी खुद अपनी एयरलाइन थी डेक्कन एयरवेज, पीछे प्लेन है, ये फर्स्ट क्रू है। तो हैदराबाद स्टेट ऑल्सो नोन एज हैदराबाद डेक्कन या निज़ाम्स डोमिनियंस, इसको मर्ज कर दिया गया इंडियन यूनियन में सितंबर 1948 में। एडमिनिस्ट्रेशन पहले जो है इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स मिलिट्री गवर्नर थे, वो करे, इन द नेम ऑफ द निज़ाम ही चलता, निज़ाम के नाम पे ही काम चलता रहा 1950 तक। 1950 में निज़ाम एज निज़ाम ऑफ हैदराबाद ही साइन करते रहे। 1950 में कॉन्स्टिट्यूशन चेंज के बाद गवर्नमेंट कायम की गई, गवर्नमेंट कायम की गई, इलेक्टेड गवर्नमेंट भी आई उसके बाद। तो निज़ाम को डिजिग्नेशन दिए मीर उस्मान अली खां बहादुर को राज प्रमुख गवर्नर का नाम दिए, और वो 1956 तक थे। 1956 में हैदराबाद स्टेट को तीन टुकड़ों में तोड़ दिए, तोड़ के तेलंगाना के एरिया मद्रास के तेलुगु स्पीकिंग एरिया से मिला के आंध्र प्रदेश बनाए थे। जो एक्सपेरिमेंट गलत था वो ख़त्म हुआ आपको मालूम कुछ ही साल पहले, और अब हम फिर तेलंगाना रियासत बन गए। और 1956 का रीऑर्गेनाइजेशन के बाद हैदराबाद एज अ स्टेट सीज टू एग्जिस्ट। थैंक यू फॉर पेशेंट हियरिंग, आई होप कुछ फ़ायदा हुआ मेरे बोलने से। कुछ क्वेश्चंस करना चाह रहे थे आप लोग, क्या थे बोलिए। एक मिनट इधर दे, ये बच्चा पहले पूछा। रेस्पेक्टेड मिस्टर सज्जाद शाहिद साहब, इट इज़ माई प्लेजर to express gratitude on behalf of the school management, staff and the students. Thank you for sharing with us your knowledge and findings. I hope the students have gained a deeper understanding of the topic. I also extend my thanks to Mr. Asif Arastu for helping us in organizing this memorable talk. Thank you. Thank you, sir. Thank you.